देखो ना पलटी आने लगी। बता इतनी हम पलटी आंदा था ना, हम तो डुबकी के लिए मर जाए। ओके कितना पानी उठा रहा हूँ ये देख, सबरे नीचे जा रहा था, सबरे ऊपर आ रहा। ना भाई बहुत वो आदि तो बहुत निडर हो रहा है, जिद्दी बोल निडर डर ही नहीं लगता उसे। भाई छोड़ दे, मैं चलाऊंगा, भाई छोड़ दे, मैं चलाऊंगा। क्या उसकी फोटो खींच? अब हैंडल पकड़ ले मम्मी, रुक जावा। यार गाड़ी आ गई। तो इतना निडर उन्हें चलाया, काम कर रहा तुम्हारा और गंदा था मेरा न चलाया खुद ही है उसने। छोड़ मम्मी कह रही। हाँ भाई लड़का बड़ा आफत है। सही बात है, बहुत डीट होता है ये, ढीठ है वो पूरा। भाई कहीं बोलो मैं चलाऊं, भाई छोड़ दो आप, भाई मैं चलाऊं आप छोड़ दो। उसने आगे तभी बैठा ही है, बारी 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 दोनों कि भाई ले घुमाओ। एक जगह रख आँख, आजा। चलाऊंगा घुमाना उसके जैसे ही, छोड़ दो छोड़ दो। वीडियो बनाए थोड़ी सी ऐसे पकड़, दिखे भी है। ना बस, अरे मम्मी छोड़ यार तू। वापस आएंगे तो देखना मेरे फोन में काली आ रही है, सही आ रही है। फोटो तू दे दे अपना फोन। नहीं देख देख मैंने तेरी खिंची। मजा आ गया फिर। आदि फिर ये आपने चलाई अब। हमें तो डर लग रहा था। इसमें तो डर नहीं लगती, पर ये जैसे वो कर था ना। कैसे जा रहा है, इसमें जाता है। चलो चलो इस पे चले चलो चलो हैंडल पकड़ो।